अमन और आज मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे आप घर पे चिकन भुना मसाला की रेसिपी बना सकते हैं। बहुत ही कम मसालों में बहुत ही बढ़िया फ्लेवर्स के साथ मैंने ये चिकन भुना मसाला बनाया है घर पे, जो कि सबको बहुत ज़्यादा पसंद आया था। और अगर इसी तरीके से आप घर पे बनाएंगे तो आपको भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। चिकन भुना मसाला की ग्रेवी मैंने बिल्कुल ढाबा स्टाइल वाली रखी है और साथ में ये जो चिकन है बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। तो चलिए जी देखते हैं चिकन भुना मसाला की रेसिपी बनती कैसे है। चिकन भुना मसाला बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 1 किलो चिकन लिया है। इसको अच्छी तरीके से क्लीन एंड वॉश कर लिया है और उसी के साथ में इसके अंदर 2 चम्मच